टाटा का टियागो गाड़ी है और इसका टाइमिंग बेल डालने का है। इधर टाइमिंग का ऑप्शन नहीं दिया है, आप लोग देख सकते हैं, कहीं भी ऑप्शन नहीं दिया है। इसका इधर मार्कर लेके करना पड़ेगा और इसका करेंट शिफ्ट करेंट का पुल्ली लॉक करना पड़ेगा। इधर से दिया ऑप्शन देख सकते हैं, ये 13 नंबर या 12 नंबर कोई बोल्ट डाल सकते हैं आप लोग। यहाँ पर दिखा देते हैं एक बार निकाल के भूषण, ये देख सकते हैं। ये देखिए आप लोग को दिख रहा होगा, ये इसमें लॉक करने का है। 12 नंबर बोल्ट जैसे कि देख रहे हैं आप लोग, लॉक हो गया ये। और इसको इधर से केम का भी लॉक करना पड़ेगा। उसके लिए आपको ये सेंसर खोलना पड़ेगा, इधर का केम सेंसर। ये सेंसर निकालेंगे, केम सेंसर निकालने के बाद इधर इसमें लॉक कर दिया है। लो थोड़ा सा, यही टाइमिंग है दोस्तों टियागो का, देख सकते हैं टाटा टियागो। लॉक हो जाएगा अभी, हो गया लॉक। ठीक है, ऊपर का भी लॉक करते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, यही टाइमिंग है। अब इसको लॉक करेंगे। टाइमिंग ये हो गया। इसको यहाँ मार्का कर दीजिएगा, इसको आराम से निकाल सकते हैं। अभी निकाल के दिखाएंगे। लेंकी लगा देने का है, बाकी सब हो गया है। और इधर मार्किंग करना और इधर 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 मार्किंग ले लेने का है केम का। ठीक है, कर दो। ये तो अपने को डालने का है ना, इसके लिए सब खोल दिए हैं। ये देखो।